الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وعاشروهن بالمعروف فان كرهتموهن فعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وانتم لا تعلمون صدق الله العظیم. بزرگان محترم اور عزیز دوستو, خاندانی زندگی کا آغاز میاں بیوی کے نکاح سے ہوتا ہے, اور مختصر یہ ہے کہ اگر میاں بیوی ایک دوسرے کے حقوق ادا کرتے رہیں, ایک دوسرے کی عزت احترام پیار محبت کا تعلق برقرار رکھیں تو زندگی انتہائی خوشگوار رہتی. بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ مثالی زندگی ہے تو ہوتی ہے تو غلط نہیں ہوگا. یعنی سماج اور معاشرے کے اندر لوگ مثال دیں گے کہ اگر میاں بیوی دیکھنا ہو تو ان کو دیکھو, کبھی آواز سنائی نہیں دیتی, کبھی ناراضگی جھگڑے کی بات کان تک نہیں آتی. یہ اس وقت ممکن ہے جب حقوق کی ادائیگی ہوتی رہے اور یہ رشتہ عزت محبت اور پیار کے ساتھ چلتا رہے. بیوی کے حقوق کا تذکرہ تھا کئی ہفتے, دو تین ہفتے سے, اور اس میں پھر جو ہے مہر فاطمی کے تعلق سے بات تھی. اللہ آپ حضرات کو جزائے خیر دے. کئی جگہوں سے اس بات کی اطلاع ملی کہ لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع اور پیروی میں اللہ نے استطاعت دی تھی, گھر جا کر کے انہوں نے نکاح ہوئے زمانہ ہو گیا, بچوں اور بچیوں کی شادیاں ہو چکی, لیکن سنت کی ادائیگی ہو جائے انہوں نے پہل کرتے ہوئے اس سنت کی اتباع کرنے کی نیت سے بیویوں کو مہر فاطمی دی, اور انشاءاللہ اس کے خوشگوار اثرات مرتب ہوں گے. ہم جس ملک میں رہتے ہیں, ہمارے یہاں شادیوں میں برادران وطن بھی آتے ہیں, اور مہر کا تذکرہ جب ہوتا ہے تو وہ اس بات پر متوجہ ہوتے ہیں, ان کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں کہ یہ کیا ہے. تو وہ لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ کیا چیز ہے, تو انہیں بتانا پڑتا ہے, تو حیرت ہوتی ہے کہ ساری زندگی کا رشتہ ہے اور ایک دوسرے سے استمتاع ہے, یعنی جسمانی طور پر راحت حاصل کرنا ہے, اور اس کا بدل اتنا مختصر اتنا معمولی, تو ہم جیسے لوگوں کو جواب دینا مشکل ہو جاتا. بتانا پڑتا ہے کہ ہمارے آقا کی سنت تو یہ ہے, اور یہ مہر انتہائی کم سے کم کیا ہو سکتا ہے اس کا تذکرہ ہے. اب ظاہر بات ہے کہ اس زمانے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہو, صحابہ کرام ہو, اور بھی ازواج مطہرات حضور کی صاحبزادیاں ہوں, غربت کا زمانہ تھا, لیکن انہوں نے مہر تو اچھا رکھا تھا. تو ہمیں بھی انشاءاللہ یہاں سے اس کی اتباع اور پیروی کرنی ہے, اور شادی بیاہ کے موقع پر جو ہم لوگ فضول اخراجات کرتے اس سے گریز کرتے ہوئے, اس سے بچتے ہوئے مہر فاطمی کا انتظام کرنا چاہیے. کریں گے نا انشاءاللہ. جس طرح بیوی کے شوہر پر حقوق ہیں, اسی طرح شوہر کے بھی بیوی پر حقوق ہیں. ظاہر بات ہے تالی دونوں ہاتھ سے بچتی ہے. اگر صرف بیوی کے ہی حقوق ادا کیے جاتے رہیں اور بیوی شوہر کے حقوق ادا نہ کرے تو گھر چلنا مشکل ہے. یہ ذمہ داری جہاں شوہر کی ہے کہ میاں بیوی کے رشتے کو قائم رکھنا, اس رشتے کو نبھانا, اور اگر خلاف مزاج خلاف طبیعت کوئی بات بیوی کی طرف سے پیش آ جائے تو اسے جھیل لینا, برداشت کر لینا, اسے نظر انداز کر دینا,
किसी मुनासिब मौके का इंतजार करना, उसकी इसलाह के लिए गुफ्तगू करना। जहां ये जरूरी है वहीं ये भी जरूरी है कि बीवी भी शौहर के हुकूक को अदा करे। आमतौर पर होता यह है कि हुकूक की अदायगी में कोताही होती है और मामलात खराब होते हैं। कभी ऐसा होता है कि शौहर जुल्म करता है, बीवी के हुकूक अदा नहीं करता, और कहीं ऐसा भी होता है कि बीवी शौहर के हुकूक अदा नहीं करती। मैंने पहले दिन ये बात कही थी कि इस रिश्ते के अंदर मोहब्बत और इज्जत ये वो बुनियादी चीज है कि अगर इसकी अदायगी हो तो रिश्ता निपटा रहता है। यानी शौहर जिस तरह बीवी को मोहब्बत और प्यार देता है इसी तरह उसे इज्जत और एहतराम भी दे, और यही जिम्मेदारी बीवी पर भी आयद होती है कि अपने शौहर का इतना एहतराम करे जितना उसके बस में है। इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लौ कुंतु आमुरु अहदन अन यसजुद लि अहदिन लअमरतु निसा अन यसजुदन लि अज़वाजिहिन्न, कि अगर मैं हुक्म देता तो बीवियों को हुक्म देता कि वो अपने शौहरों को सजदा किया करें। लौकुन तो आमुरो अहदन अयस जुदा ले अहदिन, कि अगर अल्लाह के अलावा किसी के लिए सजदा रवा होता तो मैं बीवियों को हुक्म देता कि वो अपने शौहरों को सजदा किया करें। आप अंदाजा करें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या पैगाम देना चाहते हैं। सजदा अल्लाह का हक है, हम अल्लाह के अलावा किसी को सजदा नहीं कर सकते। अल्लाह के अलावा किसी और को सजदा करना शिर्क है, और ये इस कायनात इंसानी का सबसे बड़ा गुनाह है। अल्लाह ने फरमाया, इन अल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरका बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, कि अल्लाह ताला शिर्क को माफ नहीं करेगा, ये हतमी और आखिरी फैसला है। इन अल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरका बिही, जिसने भी अल्लाह के साथ शिर्क किया है अल्लाह उसे माफ नहीं करेगा। वयग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, और शिर्क के अलावा इंसानों से जितने भी गुनाह हुए हैं उन गुनाहों का माफ करना अल्लाह की मशीयत के तहत है। मशीयत का मतलब अल्लाह के चाहने पर है, अल्लाह चाहेगा माफ कर देगा। और हमें उम्मीद है अल्लाह की रहीम व करीम जात से कि अल्लाह माफ कर देगा। वजह यह है कि अल्लाह हमारी इबादतों का मोहताज नहीं। हदीस पाक में आता है कि सारी दुनिया के इंसान मिल करके शख्स वाहिद की तरह अल्लाह की इबादत करने पर आ जाए और पलक झपकने के बराबर भी अल्लाह की नाफरमानी ना करें, जर्रा बराबर अल्लाह की इताअत से इन्हिराफ ना करें, तो अल्लाह ताला की शान में, अजमत में, कुद्दूसियत में जर्रा बराबर का इजाफा नहीं होगा। तो चलो सारी दुनिया के इंसान मिल करके अल्लाह को सजदा कर रहे, एक आदमी भी ऐसा नहीं है, और तमाम मखलूकात में से एक मखलूक भी ऐसी नहीं है जो अल्लाह की नाफरमानी करे, तो अल्लाह की शान बढ़ जाएगी? ऐसा नहीं है। हमारी इबादतों से अल्लाह की अजमत, शान, कुद्दूसियत में कोई इजाफा नहीं होता। अल्लाह ताला हमेशा से है, हमेशा रहेगा, और अल्लाह की तमाम सिफात हमेशा से है, हमेशा रहेगी। और हदीस पाक में दूसरा जुज हुजूर ने यह फरमाया कि अगर सारी दुनिया के इंसान और तमाम मखलूकात मिल करके अल्लाह की नाफरमानी करने लग जाए कि एक लम्हा भी अल्लाह की इबादत नहीं करेंगे, उसकी इताअत और फरमा बरदारी नहीं करेंगे, तो हुजूर ने फरमाया अल्लाह की शान में जर्रा बराबर भी कमी नहीं होगी। अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह बेनियाज है, हमारा मोहताज नहीं है कि खुदा को अपनी खुदाई बाकी रखने के लिए हमारी जरूरत हो, ऐसा नहीं है। अब जाहिर बात है जो जात इतनी बेनियाज है
अगर उसकी इताअत करें तो उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता, नाफरमानी करें तो कोई फर्क नहीं पड़ता। और करीम इतना है कि आज तक उसने हमें जो दिया है उसमें ज्यादातर नेमतें ऐसी हैं जो हमने अल्लाह से मांगी भी नहीं थी, बगैर मांगे अल्लाह ने हमें दिया है। इतना करीम, करीम उसी को कहते हैं जो बे मांगे देवे। तो अल्लाह ने तो हमें दिया है बे मांगे, तो अल्लाह की जात से उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ईमान वालों को उनकी जो खताएं हैं, कोताहियां हैं, गुनाह है, जाने अनजाने में हो गए, कल अल्लाह जब बख्शने पर आएंगे तो सब माफ कर देंगे, हमें इंशाअल्लाह की जात से उम्मीद है। तो शिर्क की माफी नहीं है और सजदा अल्लाह के अलावा किसी और को करना शिर्क है। हुजूर आखिरी बात फरमाते हैं कि शौहर की इज्जत, शौहर का एहतराम इतना है, इतना है, इतना है कि अगर मैं बीवियों किसी को इजाजत देता कि वो अल्लाह के अलावा किसी को सजदा करे तो बीवियों को हुक्म देता कि अपने शौहरों को सजदा किया करे। अंदाजा करो हुजूर क्या पैगाम देना चाहते हैं। शौहर का मकाम अल्लाह ने इतना बुलंद रखा है, इतना बुलंद रखा है कि सजदा अल्लाह का हक है। अगर इसमें गुंजाइश होती तो शौहरों को बीवियों से सजदा करवाया जाता। इसका मतलब यह है कि हम बीवियों को शौहर की मुकम्मल इताअत और फरमा बरदारी करनी चाहिए। शौहर की इताअत और फरमा बरदारी हर मामले में, जब जिंदगी उसके साथ गुजारी जा रही है तो शब बासी से लेकर के खानदानी उमूर की अंजाम दही तक हर मामले में शौहर की इताअत और फरमा बरदारी होनी चाहिए। बीवी शौहर की इजाजत के बगैर बीवी के लिए घर से निकलने की इजाजत नहीं। कहीं जाना हो शौहर से इजाजत लेकर के जाए। शौहर को हुक्म दिया है, मां बाप से मिलने की इजाजत दी जाएगी, भाई बहनों से, रिश्तेदारों से, मायके वालों से मिलने की इजाजत दी जाएगी और उसके लिए वक्त और पीरियड है। हमारे यहां तो अपने तौर पे हमने मुकर्रर कर लिया है ना, जुमा और मंगल, ये भी हुदूद से तजावुज है, हुदूद से तजावुज है। महीने में एक मर्तबा, 15 दिन में एक मर्तबा मुलाकात की इजाजत देनी चाहिए। शौहर को शरीयत की तरफ से हुक्म है, लेकिन इसको जरूरी समझ लेना कि चाहे शौहर नाराज हो जाए, शौहर के घर में उसके मां बाप, उसके भाई बहन और उमूर खाना मुतासिर होने लग जाए, यहां तक नहीं जाना चाहिए। हां, अगर बीवी के आने जाने से शौहर को नाराजगी नहीं है, सास ससुर को नाराजगी नहीं है और घर का कोई काम मुतासिर नहीं होता है, तो बीवी अगर रोजाना भी अपने मां बाप से मिलना चाहे तो मिल सकती। लेकिन बुनियादी चीज यह है कि शौहर नाराज ना हो, बुनियादी चीज यह है कि शौहर के साथ रहने वाले लोगों को नाराजगी ना हो, बुनियादी चीज यह है कि उमूर खानादारी मुतासिर ना हो, जो बीवी की जिम्मेदारी है। मियां बीवी का यह रिश्ता कायदे कानून से नहीं चलता, मियां बीवी का यह रिश्ता बाहमी मुफाहमत और मुसालिहत से चलता है। शौहर के जहां हुकूक मुतायन, बीवी के जहां हुकूक मुतायन किए गए कि उसके जिम्मे जरूरी है कि उसको इज्जत दे, एहतराम दे, उसको नफ्ता दे, उसको महर दे और उमूर खानादारी यानी घर में उसके लिए ऐसी कोई जगह हो जहां वो यकसुई के साथ रहे, किसी का अमल दखल ना हो, जहां ये जरूरी है वहीं ये भी जरूरी है कि शौहर की इताअत और फरमा बरदारी हो। शौहर की इजाजत के बगैर घर से नहीं जाएगी। उमूर खानादारी अंजाम देना बीवी के जिम्मे है।
शौहर के जिम्मे घर के बाहर की जिम्मेदारी है, वो कमाएगा, मशक्कत उठाएगा, तकलीफ बर्दाश्त करेगा, मौसम की मार झेलेगा, अपने लिए अपनी बीवी बच्चों के लिए कमा के लाएगा। किसी कहने वाले ने कितनी अच्छी बात कही कि शौहर जो काम करता है, जो मेहनत और मशक्कत करता है, अगर बीवी देख ले तो कभी शौहर को दुख नहीं देगी। आज हमारे यहां शौहर 12 घंटा ड्यूटी करता है लूम चलाने पर। बोलना आसान है 12 घंटा, लेकिन 12 घंटा इस तरह के मुसलसल चलते रहना, लूम के आगे से, लूम के पीछे से, फिर झुक करके काम करना, चल करके काम करना, मेहनत मशक्कत करना, 12 घंटे की ड्यूटी है, कोई मामूली नहीं काम नहीं है। अगर बीवी शौहर की मेहनत और मशक्कत देख ले तो इंशाल्लाह शौहर को कभी दुख नहीं देगी। और उमूर खानादारी अंजाम देने में बीवी जितनी तकलीफ उठाती है, अगर शौहर उसको संजीदगी से देख ले और एहसास कर ले तो बीवी को कभी तकलीफ नहीं देगा। ये महसूस करने की बात है। एक बादशाह था, शहजादा अल्लाह ने आता किया, तो एक रात बादशाह कहने लगा कि ये शहजादा आज रात मेरे पास सोएगा। तो मलिका ने कहा कि ये आपके बस की बात नहीं है। उसने कहा कि नहीं, आज हम रात भर बच्चे को अपने पास रखेंगे। बीवी मलिका ने इजाजत दे दी। रात में बच्चा उठा, भूख लगी, उसने दूध मांगा, इसने दूध की बोतल दी, उसने दूध मुंह में लिया और निकालने के बाद कहा कि इसमें पानी मिलाओ। अब बादशाह ने उसको समझाया कि ये दूध है जो जैसा है इसको ऐसे ही पियो, इसमें दूध नहीं मिलाया जाता। बोले नहीं, इसमें पानी, इस दूध में पानी मिलाओ। अब बादशाह ने उसमें पानी मिला दिया। अब जब दोबारा बच्चे ने बोतल मुंह में ली तो निकाल करके बोलने लगा, दूध में से पानी निकालो। ये हम लोगों के साथ भी मिलता जुलता कुछ ना कुछ होता रहता है। जो साहिबे औलाद है उनको इस बात का पता है। बच्चा बोले तो बादशाहत वाली जिंदगी होती है बचपन की। चाहे गरीब का बच्चा हो लेकिन उसके लिए शहजादे से कम नहीं। अब ये तो बादशाह था और उसका बेटा शहजादा था। उसने कहा कि अब दूध में से पानी निकालो। बादशाह भी बादशाह होता है, उसका पारा चढ़ गया। उसने जो डांट लगाई तो बच्चा रोने लग गया। अब जब रोना शुरू किया तो चुप नहीं हो रहा था। मलिका को आना पड़ा और बच्चे को लेकर के जाना पड़ा और कहना पड़ा कि ये आपके बस की बात नहीं है। कभी खाना पका करके देखो तो समझ में आएगा खाना पकाना कितना मुश्किल काम है। कभी कपड़ा धो करके देखो तो समझ में आएगा कपड़ा धोना कितना मुश्किल काम है। घर की साफ सफाई करके देखो तो समझ में आएगा कि घर का साफ सुथरा रखना कितना मुश्किल काम है। हम लोग आते हैं घर में, आने के बाद हमारा तो अपना रुआब होता है ना, ये इधर क्या क्यों पड़ा है, ये इधर ऐसा कैसा है, ऐसा ये क्यों है, वो क्यों है। घर में रह करके देखो, बच्चों को संभालते हुए घर का सारा काम काज बीवी को करना है और वो रोजाना करती है। हमें उसका एहसास नहीं। रोटी पका करके देखो तो समझ में आएगा कितना मुश्किल काम है। और ये काम बीवी दिन में कई मर्तबा करती है। सुबह नाश्ता सबके लिए बनाना, दोपहर का खाना बनाना, रात का खाना बनाना, सबको खिलाना, खिलाने के बाद सारा सामान समेटना, सारे बर्तन धोना, उसको ठिकाने से रखना, और इसमें दूसरे काम भी रहते हैं ना घर में।
तो कभी घर के अंदर बीवी के काम काज को, उसकी मेहनत मशक्कत को शौहर देख ले और महसूस कर ले तो वो कभी बीवी को तकलीफ नहीं देगा। ये रिश्ता कायदे कानून से नहीं, एहसास, इज्जत और प्यार मोहब्बत से चलता है। शौहर बीवी शौहर की इजाजत के बगैर कहीं ना जाए, कहीं जाना हो शौहर से पूछ करके जाए। जब तक निकाह नहीं हुआ था, बच्ची के जिम्मे अपने माँ बाप की इताअत थी, वो अपने माँ बाप की सरपरस्ती में थी, उनके घर में थी, उनकी इजाजत के बगैर कहीं जाना उसके लिए शरण दुरुस्त नहीं था। अब निकाह के बाद उसके ऊपर सबसे पहले शौहर का हक है, माँ बाप का हक भी अब दो नंबर पर चला गया, सबसे पहले शौहर का हक है। हुजूर ने फरमाया अगर किसी को सजदा रवा होता तो बीवी को हुक्म देता कि शौहर को सजदा करे, शौहर की इताअत करे, उसकी फरमा बरदारी करे, उसकी इजाजत के बगैर कहीं ना जाए और उसकी इजाजत के बगैर किसी को अपने कमरे खास में ना आने दे। शौहर जिसको पसंद ना करता हो उसको अपने घर ना बुलाए और अगर आए तो उसे घर में आने की इजाजत ना दे। ये सारी चीजें जरूरी हैं। और शौहर को अगर जिस्मानी जरूरत हो तो हुजूर ने यहां तक फरमाया कि अगर वो चूल्हे पर हो बीवी और रोटी पका रही हो और शौहर बुलाए तो इनकार ना करे। अपने आप को शौहर को एक मर्तबा सुपुर्द कर दिया, ये सुपुर्दगी कामिल और मुकम्मल होनी चाहिए। शौहर को कभी नाराज ना करे इस मामले में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस औरत पर लानत है जिस औरत को शौहर ने अपने बिस्तर पर बुलाया और उसने इनकार कर दिया, सारी रात उसके ऊपर लानत होती रहती है सुबह होने तक। बीवी के जिम्मे ये जरूरी है, शौहर की इताअत हर मामले में होनी चाहिए। शौहर की इज्जत करे, उससे आवाज ऊंची ना करे, शौहर के आगे ना चले, जिस चीज से शौहर मना कर दे वो काम ना करे, जिस काम के करने का हुक्म दे उसे बजा लाए। किसी ने मसला पूछा मुझसे कि बीवी के जिम्मे खाना पकाना जरूरी है। मैंने कहा जरूरी से क्या पूछना चाहते हो? बोले अगर वो नहीं पकाए तो गुनेगार होगी। मतलब गुनेगार नहीं होगी, घर का तमाम काम काज हो जाए ये करवाना शौहर की जिम्मेदारी है, खाना पकाना बीवी की जिम्मेदारी नहीं है, बच्चों को संभालना बीवी की जिम्मेदारी नहीं है, कपड़ा धोना बीवी की जिम्मेदारी नहीं है, घर का साफ सुथरा रखना बीवी की जिम्मेदारी नहीं है, शौहर के माँ बाप की खिदमत करना बीवी की जिम्मेदारी नहीं। लेकिन बीवियां ये सब कुछ करती। शौहर की जिम्मेदारी है कि खाने का इंतजाम वो करे, शौहर की जिम्मेदारी है कपड़े वो धोए या धुलवाए, शौहर की जिम्मेदारी है घर को साफ सुथराई किसी और से करवाए, घर में नौकर रखे नौकरानी रखे। हमारे यहां तो मालदारों के यहां भी ये सब कुछ नहीं होता ना, सारा काम सेठानी करती है। फिर एक वक्त आता है सेठानी करवाती है। इतना कहने के बाद उससे मैंने कहा कि बीवी अगर बीमार हो तो उसका इलाज करवाना शौहर की जिम्मेदारी नहीं है। अब जाहिर बात है बीवी जब ये नहीं करेगी तो शौहर वो नहीं करेगा। जब शौहर अपनी जिम्मेदारी आगे बढ़ करके पूरी करता है तो बीवी को भी चाहिए कि वो सारे काम जो उसकी जिम्मेदारी नहीं है उसको पूरा करे ताकि घरेलू जिंदगी खुशगवार।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा से बढ़ करके किसकी बेटी और बहन हो सकती। हजरत फातिमा हजरत अली के घर में सारा काम खुद करती थी, घर में झाड़ू दे झाड़ू बर्तन करना, चक्की से आटा पीसना, हमारे यहां तो ये नहीं है, आटा खुद पीसना पड़ता था। हजरत फातिमा के हाथों में गट्टे पड़ गए थे, खाना पकाना, जानवरों का दूध दुहना, ये सब काम हुजूर की बेटी हजरत फातिमा करती थी। तो किसी की बहन बेटी इससे इतने मकाम और मर्तबे वाली तो नहीं हो सकती। जब हुजूर ने अपनी बेटी से ये सारा काम करवाया, अपनी बीवियों से ये सारा काम करवाया, या यूं कहो कि हुजूर की बेटी ने ये सारे काम काज किए, हुजूर की बीवियों ने ये सारे काम काज किए, तो तुम्हारी बहन बेटी बीवी उनसे मकामो मर्तबे में बड़ी तो नहीं है। ताली दोनों हाथ से बचती है। कायदे और कानून की बात हो तो फिर शौहर साल में दो जोड़े कपड़े बनवा दे, दो वक्त की रोटी दे दे, शौहर की जिम्मेदारी खत्म। रहने का ठिकाना दे दिया, दो रोटी दे दिया, दो जोड़े कपड़े दे दिया, उसकी जिम्मेदारी खत्म। मगर घर ऐसे चलेगा नहीं। तो शौहर के हुकूक तो हैं, और शौहर के हुकूक जो बीवियां अदा करती हैं, शौहर के चश्मे अबरू की मुंतजिर रहती है, शौहर की इल्तिफात एहसास का इंतजार करती हैं, शौहर के लिए खाना बना करके रखती हैं, शौहर के लिए कपड़े धोकर इस्तीरी करके तैयार रखती हैं, शौहर के लिए आने से पहले सारे काम काज करके देती है। जाहिर बात है जब ये सारे काम बीवी कर रही है और शौहर एहसास करे तो उसे पता चलेगा कि ये जिम्मेदारी कितनी मुश्किल है। तो शौहर कभी बीवी को तकलीफ नहीं देगा। और जब शौहर घर पर ना हो तो अपनी इज्जत की और शौहर के माल की हिफाजत करे। ये शौहर का हक है बीवी पर। जब ये घर में है, अब जाहिर बात है 24 घंटा शौहर घर में नहीं रहेगा, उसकी जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए घर से जाएगा। जब शौहर घर पर ना हो तो अपनी इज्जत की हिफाजत करे और शौहर के माल की हिफाजत करे। घर का कोई सामान, शौहर की कोई मिल्कियत जाए ना हो। इस तरह के उमूर को अंजाम देने से जिंदगी खुशगवार गुजरती। सहाबे किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहि मजमईन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की एक एक बात की इत्तेबा किया करते थे, जिसकी वजह से अल्लाह ने शानदार जिंदगी अता की। आज हम लोगों को अल्लाह ने जो हैसियत अता की है, हम जिस तरह जिंदगी गुजार रहे हैं, माली एतबार से हमारी जिंदगी माजी के लोगों के मुकाबले में बेहतर है। हमें चाहिए कि हम बीवियों का ख्याल रखें, बीवियों को चाहिए कि वो शौहरों का ख्याल रखें। और अपनी जिम्मेदारी तो हम पूरी करते हैं, अपनी जिम्मेदारी पूरी करने में अगर बवक्त जरूरत ज्यादा जिम्मेदारी से ज्यादा काम करना पड़े, जिम्मेदारी से बढ़ करके हमें कुछ करना पड़े, तो उससे दरेज नहीं करना चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह घरों में ये सब कुछ होता है। शौहर अपनी हैसियत से ज्यादा बीवी बच्चों के लिए खर्च करने की कोशिश करता है, और यही मामला बीवियों की तरफ से भी होता है। लेकिन इन चीजों का हमें पता नहीं है कि शरीयत ने हमें क्या अहकाम दिए हैं। इन उमूर की अंजाम दही में अगर हम ये नियत कर लें कि हम अल्लाह उसके रसूल की इताअत व फरमा बरदारी कर रहे हैं, तो इन सारे कामों को अंजाम देने पर अल्लाह हमें अज्र भी देगा। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।